हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं दिल्ली एनसीआर का नंबर 1 सर्विस सेंटर सूरज कंप्यूटर। आज ही हमारे पास एक EliteBook 840 लैपटॉप आया हुआ है जिसमें प्रॉब्लम है। आप देखोगे ये हमारा मशीन के थ्रू हमने डीसी मशीन पे लगा के हम इसको चेक कर रहे हैं। तो हम इसको ऑन करते हैं। ऑन करने के बाद ये ऑन नहीं हो रही है। कैप्स लॉक में आप देखोगे लाइट ब्लिंक होती है। देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है, खोल के देखते हैं कि कहाँ पे प्रॉब्लम है। वैसे ये जो दिखा रहा है हमारी डीसी मशीन से पता लगे मदरबोर्ड की प्रॉब्लम। इसका कीबोर्ड है, बैक लाइट कीबोर्ड है इसमें, तो इसको भी हटाना होगा। यदि आपके पास कोई भी EliteBook लैपटॉप है, HP का कोई भी लैपटॉप है, तो आप सूरज कंप्यूटर्स पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।